like everybody to pay close attention to the topics. We might not be able to cover all because I've kept extra topics, but I'll go slow and steady and let's see. And then we'll have a 10 minutes at the end for your question and answers. In case you have any questions during the session, you can just note it down on the chat box or keep noted in your pen and paper or on your notepad, and which we can discuss at the end. So let's start. So some of the topics, common topics that we are using in office regular basis, I know a lot of people in this group would be already working in office. Some of them would be students. Some of them would be recently qualified CAs. So just to help everybody and to be at same pace, I've kept certain topics today which would help you in your daily work in your office or when you join office in your articleship. And so let's start. So the topics that we are going to start with now is conditional formatting. I know many of you all would have heard about it, but let's start. What is it? So conditional formatting is a tool in Excel, which you can see on my screen. This is the button in the home section. If you open the conditional formatting button is this, and let's understand conditional formatting using an exercise. So conditional formatting is a tool in Excel which helps you format data which is available with you on an Excel sheet without hiding anything, it based on certain criteria. So unlike filter, which hides the areas or the data lines which do not meet your criteria, conditional formatting keeps the entire data as it is. The advantage is it doesn't tamper your data. It keeps your data intact. Only thing is it highlights the data which meets your criteria. Now, what criteria those could be? Let's start. So on this screen, if you see, there is a table which shows the scores of different individuals in different subjects. Subject A, subject B, subject C, and then subject D. And now there are certain exercises which I have put on top. We'll do it one by one so that the concepts are clear. Now, suppose I want, there is a question which says, question one, case one, identify students who scored more than average in all the subjects separately. So let's start with subject A. The question is, in the list of around 50 students, I want to identify those students which have scored above average. Now, manually, what we'll do is we'll total all the numbers, then divide by the number of items to find out the average. And then we'll select the numbers. But in conditional formatting, we can do it this way. Please have a look. We'll first select the entire data range. So we'll select for subject A. We'll start with selecting from the first data, which is 99, to the last number, which is 38. Okay. Then we come to conditional formatting table button. Where is conditional formatting button? It is under the home section, in this home section, and let me minimize the screen because the pop-up is coming on top. Under home section in the center, you see this button, conditional formatting. This could be a small button for you, but conditional formatting itself does more than 500 functions. Now most of the functions are interrelated. Now I want to share with you the core function that it does. Once you click on the conditional formatting after selecting the data of subject A, I mean the scores of subject A of all the individuals, you click on the conditional formatting. And we want to highlight all those students' scores who have scored more than average. So you have in an industry, you have supposing from CA Institute, 1 lakh students have appeared in the exam. You want to highlight all the scores which are more than the average of the total, all the scores. So there is a option in top bottom rules. The second option, top bottom rules, you click on this, you get more options on the right. This is the button above average. If you click on this, a pop-up will come on your screen. This is pop-up is nothing but a color that you want. Akash, can you increase your audio voice a bit? A pitch a bit. Okay, it's loud, yeah? Is it very loud? No, it has to be loud. Increase the volume, he's saying, because okay. Many people are using without headphones. Okay, I'm increasing the volume. Yeah. So am I audible now?
Yeah. So once you click on that above average button, what you will see is you will get a pop-up. This pop-up is nothing but a color which you want to select. So by default, there are certain items, certain options of colors available. First color is light red. So if you, this is by default selected, and you can see on the preview on the left side also, the scores which are above average are already getting highlighted. You can select your own color or go to custom format to select a color from the palette which has more than 100 colors. But let's select the first color which is there. And now you see, if I maximize the screen, you see the computer does it automatically. All the scores which are more than average of the entire group has been highlighted. And this is how you can highlight the scores of the people who have scored above average. It can be below average also, it can be above average. So below average is again in the same area. After above average, you have below average, right? If you want to do it for subject B, again, select all the numbers, go to conditional formatting, top bottom rules, above average. See, I change the color this time a little bit. Let's make it green. Okay, you see, above average. These people have scored above average, right? So if you sum all the numbers, you see, if you see on the screen at the bottom, here you get the count, average and all. The average of the scores of subject A is 56.02. So all the numbers highlighted in subject A would be, all the pink numbers would be more than 56.02. Similarly, for subject B, average would be 59.06. So all the numbers green, which has been done by computer by conditional formatting automatically, would be more than 59.06. Now let's go to a second case. One thing I want to tell everybody is how to remove the conditional formatting. So since we have the same data to work upon, let's, agar apne ko hatana hai conditional formatting, to kaise hatayenge? Ye pura table ko select kariye, ya jahan aap conditional formatting lagaye hain abhi tak, wo select kariye. Let's select the entire table. Go to conditional formatting again. You see this last option, clear rules. You can select the entire sheet or clear rules from selected cells. I have selected clear rules from selected cells. All the conditional formatting done has been deleted. Now we can do the next exercise. Identify top 10 students. Identify top 10 students in all subjects separately. Now, how do I identify top 10 students? Again, you don't have to do anything. Just follow the conditional formatting rules. Select the subject A scores. Go to conditional formatting. Highlight cell rules is the option. Top bottom rules is the second option. In this only, you will get top items. Top 10 items. If you want to find out top 22 items, you can just type in 22. Right? And then you can click on OK. But we wanted top 10. Let's do 10. You can again select the color you want and then click on OK. So all the top 10 scores have been highlighted. See. And if you want to maybe mail this list to your colleague or to your senior, then you can just filter by color, which is another tool in filter. And then you can share the names in an email to your colleague. So this is how you can identify top 10 students. Now, there are variants in top and bottom. So if you want top 10 students, you can select, you see, top 10 items. If you want bottom 10 or bottom 12, bottom 15, you can select bottom. Then you have to type in your number of items you want and OK. Now question here is, if the population is 500 and you want top 10 students, top 10 scores, then you will get 10 answers which will get highlighted, right? But if you want to know top 10% of students who scored of the scores, then in those case, if the population is 500, top 10% would be at least 50. So please understand, whenever you're using the top or bottom cases, there are multiple options available, top 10 items or top 10 percentage of items. So if the population is 500 and you select top 10%,
it would give you 50 results. Population is 500 items, and you select top 10 items, it will still give you 10 items only. Similarly for bottom, you have bottom 10 items and bottom 10% items. Okay. Now, there is another feature in conditional formatting, which is used for presentations. So let's start with the third case. I'm removing the conditional formatting case here. Right. Third question is, highlight students using the data bars within each cell for each subject. More the score, more the length of the bar. How do we do it? There is a function in conditional formatting which helps you in presentation, making your table look attractive. Now let's see what is this. This would excite everybody. I have increased the width of this column, you see, subject A. Now there are so many numbers which you say scores. Now there is a function in conditional formatting which is data bars. If you click on this, you see, I've selected pink color, or let's see blue color. The bigger the number, the bigger the filling of the cell with that color. So this helps in presentations when you're making presentations in a meeting which is in a big room which has 30-40 members. So people at the back might not be able to read the numbers, but the color would help them understand which is a bigger score. So you can put in different colors for different columns. For subject C, you can put another column, another color. So like this, you can do it for different subjects or different items in the selection. Okay. So this helps in presentations and meetings, and obviously people at the back who are not able to read the figures are able to see the colors and match the scores. Okay. Now let's go to the next step. Another facility that we have in conditional formatting. Suppose you get a table. Everybody is working in office. We have lots of staff in office. Some staff are not qualified. Some staff may not be able to understand what the background behind the data is, but you have told him to compile certain data. So I have asked my staff in office to compile me the quarterly sales data for my company from different states. So what he has compiled is this much. Okay. Now in that table, I see there are certain errors. You see, if I zoom in, there are certain errors. There are certain blank cells also. You see, this is a blank cell. Again, negative sales. How can it be a negative sales? So what do you do? So instead of scanning which all figures needs to be corrected by the ERP system manager or by the staff, again, you will ask them to please correct these. You need to first identify and highlight the mistakes, right? Otherwise, he will also have to scan each and every figure and identify kaun sa negative hai, kaun sa error ka hai, kisme alphabets aa gaya hai. Because sales report mein to obviously ye sab nahi ho sakta. So now, how do we do it? Manually nahi karenge. Manually sabko aata hai. Bahut time taking hai. Strain bhi eyes mein. Let's do it through conditional formatting. What you do is, pehle apne blank cells highlight karna. So blank cells highlight karne kya karenge? Pura table select kar lijiye. ठीक है, टेबल मतलब आप लोग हेडिंग सिलेक्ट मत करिएगा, नहीं तो उस पर भी कंडीशनल फॉर्मेटिंग लग जाएगा. ओनली द डेटा पार्ट, सो 135 यहाँ से पूरा टेबल सिलेक्ट करेंगे. देन वी गो टू कंडीशनल फॉर्मेटिंग. आप आइए न्यू रूल में यहाँ छह ऑप्शन होता है. जितने भी फंक्शंस आपको कंडीशनल फॉर्मेटिंग में बाहर मिले थे, वो जो अबव एवरेज, बिलो एवरेज, टॉप 10, बॉटम 10, ये सब ये छह आइटम से ही बनते हैं. ये छह जो यहाँ ऑप्शंस है, इन छह से ही बनते हैं. मेनली ये पांच से बनते हैं. बाकी ये पांच से नहीं बन सकते हैं, फिर वो फाइनली जो फॉर्मूला में एक्सपर्ट होते हैं एक्सेल में, वो फॉर्मूला के थ्रू सिक्स ऑप्शन से कर सकते हैं. यहाँ फॉर्मूला लिखना पड़ता है. तो बाकी सब जितना भी बाहर दिख रहा था, वो सब रेगुलरली फीचर्ड आइटम्स है, इसीलिए उनको बाहर डाल दिया गया है. वरना सब बनते तो यहीं से है, ये पांच आइटम्स है. अपने को चाहिए था ब्लैंक्स हाईलाइट करना है टेबल में. तो कैसे करेंगे? Format only cells that contain. Second option में देखिए, आपको एक आइटम मिलेगा blanks. ये blanks option, cell value, specific text, blanks, no blanks, errors. तो blank select करेंगे, फिर आप पूछेगा blanks को highlight करना कैसे है, क्या color से highlight करना. तो format में जाइए, एक color decide कर लीजिए. format जाएंगे, click करेंगे, fill box खोलेंगे, red color कर दीजिए.
रेड सेलेक्ट कर लिए, ओके आप ये रेड आ गया, सारे ब्लैंक्स को रेड कर दिया। देखिए मैं जूम आउट करूं आपको दिख जाएगा सब ब्लैंक सेल्स रेड हो गया। अगर ये मैनुअली करते बहुत टाइम लगता, ठीक है। नेक्स्ट आइटम नेगेटिव नंबर्स भी इसमें, उसको कैसे करेंगे, उसको भी कर सकते हैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग। इसमें क्या करेंगे, लेस देन कंडीशनल फॉर्मेटिंग में हाईलाइट सेल रूल्स में लेस देन जीरो लिख दीजिए। देखिए सारे पिंक हो गए, आपको कलर चेंज चाहिए, देखिए ग्रीन कर देता हूँ। ये देखिए जितने भी नेगेटिव फिगर थे एक बार में जीरो से कम है नेगेटिव होंगे, एक बार में ग्रीन हो गए। देखिए जूम आउट कर जूम इन करता हूँ, ये देखिए एक बार में नेगेटिव नंबर हाईलाइट हो गए। आपको स्कैन ही नहीं करना पड़ा कि रिपोर्ट में क्या नेगेटिव नंबर्स है या क्या ब्लैंक सेल्स है, ठीक है। बहुत समय बचाता है कंडीशनल फॉर्मेटिंग। कंडीशनल फॉर्मेटिंग बहुत कम लोगों को पता रहता है, पर जिनको पता रहता है उनका काम बहुत कम समय में हो जाता है, और इसमें बहुत फंक्शंस है, इसे मैं सोचा इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करना। लास्ट टॉपिक कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जो कि मैं जान चाहता हूँ सबको जाने, कभी कभी अपने रिपोर्ट आता है जिसमें बहुत सारे आइटम्स डुप्लीकेट होते हैं, लोगों को डुप्लीकेट डिलीट करने पड़ते हैं। अब इतने हज़ार आइटम हैं उसमें से कम 200-300 डुप्लीकेट आइटम्स हैं, डिलीट करें कैसे, एक एक करके इनसे चलेंगे तो डिलीट करते करते बहुत समय लगेगा, आईज पे स्ट्रेन भी पड़ेगा। तो हाउ डू यू अवॉइड दैट, वी कैन अवॉइड दैट यूजिंग कंडीशनल फॉर्मेटिंग। क्या करना है, आप हाईलाइट कर सकते हो डुप्लीकेट कौन कौन से है। देखिए जैसे आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, बिहार, स्टेट की नेम्स है, इसमें कुछ कुछ डुप्लीकेट्स है, कैसे हाईलाइट करेंगे ये देखिए। सिलेक्ट करिए, फिर कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाइए। मैं खाली स्टेट का नेम सिलेक्ट किया हूँ, ठीक है। ऑब्वियसली सेल्स डेटा में तो नहीं करूँगा, क्योंकि सेल्स डेटा में तो ऑब्वियसली नंबर सेम हो ही सकते हैं, लेकिन स्टेट तो स्टेट का रिपोर्ट में तो एक बार एक ही स्टेट का लाइन आइटम आना चाहिए। तो पूरा कॉलम सिलेक्ट किया स्टेट का नेम्स का, कंडीशनल फॉर्मेटिंग, हाईलाइट सेल रूल्स, ये देखिए डुप्लीकेट वैल्यूज, कलर पूछ रहा है कलर बता दीजिए। आपको यूनिक वैल्यूज चाहिए तो यूनिक सिलेक्ट कर सकते हैं ड्रॉप डाउन से, नॉर्मली डुप्लीकेट ही करते हैं, यूनिक ज़्यादा होता है, डुप्लीकेट को देखना पड़ता है। तो डुप्लीकेट देखा, कलर सिलेक्ट कर लीजिए, ओके। ये देखिए जो जो आइटम मल्टीपल, जो जो स्टेट्स मल्टीपल टाइम्स आए हुए हैं, उत्तराखंड, झारखंड, उत्तराखंड, देखिए ये दो स्टेट दो बार आ गए हैं, ऑब्वियसली कोई ना कोई एक लाइन करेक्ट है, तो वापस से हाईलाइट करके ये भेज सकते हैं स्टाफ को कि भाई तुम्हारा डेटा में कुछ कुछ डुप्लीकेट आइटम्स है, प्लीज़ ठीक करके भेज दो। तो इस तरह से वी कैन यूज़ कंडीशनल फॉर्मेटिंग इन आर डेली ऑफिस वर्क, एंड बिलीव मी एक बार आप कंडीशनल फॉर्मेटिंग यूज़ करोगे आपको मन करेगा हर जगह यूज़ कर सके। ये बहुत ही फायदेमंद का चीज़ है, एंड इट्स वेरी वेरी हेल्पफुल, एंड इट हैज लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ फंक्शंस। यू कैन, सिंस वी हैव लेस टाइम सो वी आर नॉट गोइंग टू डिटेल्स, वरना बहुत पॉसिबिलिटीज है, बहुत सारे ऑप्शन है करने। Now let's pick up another topic after this. If you have any questions, you can note it down. We'll take it afterwards. Now let's close this file and pick up another topic, which is let's do protect and unprotect. How do you encrypt your file? ये एक बहुत common चीज़ है जो लोग जानने का मन तो करता है लेकिन इतना सबको पता नहीं रहता है, पर एक बार पता चल जाता है तो फिर सब कोई वही ट्राई करते हैं कैसे मैं फाइल को प्रोटेक्ट करूं। एनीवेज जोक्स अपार्ट, दिस फाइल विल हेल्प अस अंडरस्टैंडिंग हाउ डू यू प्रोटेक्ट योर फाइल यूजिंग अ पासवर्ड। तो लेट्स स्टार्ट, ये एक सैम्पल फाइल है, ठीक है। ये फाइल को मेरे को प्रोटेक्ट करना है। अब आप कोई इंपॉर्टेंट वर्किंग्स किए हो, आप चाहते हो उसको पासवर्ड प्रोटेक्ट करूँ ताकि किसी के अनऑथराइज यूजर के हाथ में भी लग जाए वो खोल नहीं पाए, उसको पासवर्ड बिना वो एक्सेस नहीं कर पाए। तो आप कैसे सेट करते हैं पासवर्ड? सेट करने का दो तरीका होता है, दो तरह से होता है। सबसे सिंपल होता है जो आप लोग के सब में, ये डिपेंड करता है आप लोग का एक्सेल वर्जन क्या है। लेटेस्ट वर्जन एक्सेल में आपका ये फाइल बटन होगा टॉप में, किसी किसी में वो सर्कुलर ऑफिस बटन होगा, कलरफुल सर्कल बटन होगा, उसमें मिलेगा आपको। ये देखिए क्लिक करेंगे ये ऑप्शन, यहाँ ऊपर में जो ऑफिस बटन होता है उसमें क्लिक करेंगे यहाँ पे, तो आपका एक प्रोटेक्ट वर्कबुक ऑप्शन आएगा। किसी किसी में एनक्रिप्ट वर्कबुक लिखा हुआ आता है, किसी में आता है इंक्रिप्ट डॉक्यूमेंट, इंक्रिप्ट फाइल, सब एक ही है। इसमें क्लिक करिए, फिर देखिए आएगा इंक्रिप्ट विद पासवर्ड, इंक्रिप्ट विद पासवर्ड, रिक्वायर पासवर्ड टू ओपन दिस वर्कबुक, ये क्लिक कर दीजिए।
क्लिक करके पासवर्ड दीजिए। सपोज मैं देता हूँ, यहाँ पर कैप्स लॉक ऑन है कि ऑफ है जानना बहुत जरूरी है, वरना आपका मुश्किल हो जाएगा बाद में खोलने में। तो मेरा कैप्स लॉक अभी बंद है, मैं 1 2 3 दिया, ओके कंफर्म कर रहा है, वापस पूछ रहा है 1 2 3, ओके देखिए लग गया है। ठीक है, वापस आप पीछे आइए फाइल में, एक बार सेव बटन क्लिक कर दीजिए या कंट्रोल एस कर दीजिए, कंट्रोल एस से फाइल सेव होता है, सेव कर दीजिए, फाइल बंद कर दीजिए। ठीक है, मैं वापस खोलने ट्राई करता हूँ। फर्स्ट टाइम खोले थे पासवर्ड नहीं पूछा था, बिकॉज मैं लगाया नहीं था। नाउ दिस इज आस्किंग फॉर पास, नेगेटिव टेस्टिंग करना जरूरी है। मतलब क्या, आप सही पासवर्ड देंगे तो खुलना चाहिए, पर ये भी देख लीजिए कि गलत पासवर्ड से नहीं खुल रहा ना, तो अपने क्या करेंगे 1 2 3 4 देते हैं एक बार, खुल रहा है? द पासवर्ड यू सप्लाइड इज नॉट करेक्ट, वेरीफाई द कैप्स लॉक की इज ऑफ एंड बी श्योर टू इट, सब लिखा हुआ आ गया, नहीं है। वापस से ट्राई करिए खोलने का, तो अपना नेगेटिव टेस्टिंग हो गया। नेगेटिव टेस्टिंग जरूरी होता है पासवर्ड चेक करते समय, तो रॉन्ग पासवर्ड से नहीं खुल रहा है, विच इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट टू बी चेक। अब देखते हैं करेक्ट पासवर्ड से खुलना चाहिए, करेक्ट पासवर्ड था 1 2 3, 1 2 3 देखिए खुल गया। इस तरह से अपना फाइल आप प्रोटेक्ट कर सकते हो। ऑब्वियसली आप कभी किसी को मेल करते हैं तो फाइल पासवर्ड और फाइल एक ही मेल मत भेजिए, अलग मेल भेजना चाहिए, ये जनरल प्रैक्टिस होता है, ताकि अगर पहला मेल किसी गलत आदमी चला गया तो उसके पासवर्ड नहीं मिलेगा ना, सेकेंड मेल आप भेजेंगे नहीं उसको। तो ये एक तरीका होता है प्रोटेक्ट करने का। एक और तरीका होता है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, पर उसमें एक एडवांटेज भी है, लेट्स डू इट। जब भी आपको फाइल प्रोटेक्ट करना है, आप उसमें F12 प्रेस करेंगे, F12 से आपका ये सेव एज वाला जो ऑप्शन होता है, अपने जब सेव एज करते हैं कोई फाइल को, तो जो ऑप्शन आता है वो ही सेम ऑप्शन F12 से आता है, F12 ये बॉक्स। अभी पूछ रहे कहाँ सेव करना है, राइट, किस नाम से सेव करना है, इसमें नहीं जाना है। आप क्या करो, नीचे टूल्स ये ऑप्शन दिख रहा है आपको, सेव के बगल में जो बटन दिख रहा है टूल्स, इसमें एक जनरल ऑप्शन बोल के एक होता है ऑप्शन, उसमें क्लिक करिए, ये रहा वो बॉक्स, ये देखिए। इसमें आपको पूछ रहा है कि दो पासवर्ड डाल सकते हैं, एक खोलने के लिए, एक खोलने के बाद एडिट करने के लिए। अगर आप दोनों पासवर्ड सेट करते हैं, पर आप जिस पर्सन को आप फाइल देते हैं उसको खाली खोलने वाला पासवर्ड दिए, तो वो अंदर जाके कुछ एडिट नहीं कर पाएगा, बिकॉज आप सेकेंड वाला पासवर्ड नहीं दिए। पर दोनों पासवर्ड देंगे तो खोल भी पाएगा, फिर अंदर जाके एडिट भी कर पाएगा। तो अपने पहला पासवर्ड सेट करते हैं 1 2 3, सेकेंड पासवर्ड सेट करते हैं ABC, ओके। वापिस पूछ रहा है री एंटर पासवर्ड 1 2 3, कंफर्मेशन नॉट आइडेंटिकल, पहला पासवर्ड 1 2 3, सेकेंड पासवर्ड ABC, फिर ओके, मॉडिफाई करने का पासवर्ड ABC। ठीक है, अब सेव करने के लिए पूछ रहा है, मैं इसको एक बार अलग नंबर्स अलग फाइल से सेव करता हूँ। ओके सेव हो गया, मैं बंद कर रहा हूँ फाइल, लेट स्टार्ट। देखिए क्या बोल रहा है, पासवर्ड अगर मैं देता हूँ ये, अब पूछ रहा है मॉडिफाई करने के लिए, तो ये दोनों पासवर्ड पूछेगा। तो अगर आप सेकंड पासवर्ड भी दे देंगे, तब क्योंकि आप यूज़र है, आपको सेकंड पासवर्ड पता है, तो आप सेकंड पासवर्ड दे देंगे, तो जब फाइल खुलेगा तो आप एडिट भी कर पाओ। पर अगर मैं यूज़र हूँ, मेरे को खाली जिससे फाइल आया वो खाली ओपन करने के लिए पासवर्ड दिया, ये सेकंड पासवर्ड नहीं दिया मॉडिफाई करने वाला, तो मेरे को रीड ओनली खोलना ही पड़ेगा, ये रीड ओनली बटन क्लिक करना ही पड़ेगा। इससे क्या होगा, मेरा फाइल तो खुल जाएगा पर अंदर का मैं मैटर कुछ भी एडिट नहीं कर पाऊंगा, बिकॉज ही हैज नॉट प्रोवाइडेड मी द सेकंड पासवर्ड एंड आई एम नॉट एबल टू इनपुट एनीथिंग हियर। तो अगर सेकंड पासवर्ड दे देगा तो मैं इनपुट कर दूंगा, वो फाइल खुल जाएगा और वो एडिट भी हो जाएगा। तो ये एक तरीका था आपका, एक और तरीका प्रोटेक्ट करने का। आई होप ये आपको यूजफुल होगा ऑफिस में, व्हेन यू आर वर्किंग ऑन क्रिटिकल क्लाइंट कॉन्फिडेंशियल फाइल्स, इट विल हेल्प यू अ लॉट। ओके नाउ लेट्स गो टू अनदर टॉपिक व्हिच इज लेट्स गो टू पाइवट टेबल। इसमें 5 मिनट लेंगे,
इसका मेन मेन टॉपिक का मेन एसेंस समझेंगे कि पाइवट टेबल एक दो चीज़ होता है जो विद प्रैक्टिस ही सामने आता है, दिखता है, हालांकि होता वहीं पर है सामने में, पर लेट्स डू इट। पाइवट टेबल में बेसिक रूल होता है, पाइवट टेबल होता क्या है, पाइवट टेबल इज अ टूल इन एक्सेल विच हेल्प्स यू इन समराइजिंग अ वेरी बिग MIS रिपोर्ट इन अ स्मॉल नटशेल व्यू। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर, लेट्स डू इट थ्रू दिस एग्जाम्पल, ये एक टेबल है, इस टेबल में एक कंपनी का बॉन्ड्स और लोन्स का डिस्क्रिप्शन, उसका क्या कितना बॉन्ड्स USD में कितना, INR में कितना, लोन्स भी INR में कितना, USD में कितना, कौन से साल में मच्योर हो रहा है, कितने रुपए का या कितने डॉलर का, ठीक है। तो ये कंपनी का एक पेबल्स एंड बॉन्ड्स का और लोन्स का लिस्टिंग है। अब इसमें एनालिसिस करना पड़े कि बॉन्ड्स का 2012 में INR करेंसी में कितना ये हो रहा है, पेबल हो रहा है, या लोन्स का कितना पेबल हो रहा है एक पर्टिकुलर ईयर में, एक एक करने करने बहुत मैनुअली बहुत टाइम लगेगा। और ये अगर ये तो कन्वीनियंस के लिए मैं खाली 80 रोज का डेटा बनाया हूँ, पर ये तो आपका 100,000 रोज से जा सकता है, तब इस उस केस में क्या करेंगे, उस केस में आप मैनुअली करेंगे तो आपका बहुत समय लग जाएगा। लेट्स डू इट थ्रू पाइवट टेबल। पाइवट टेबल क्या होता है, आपको पूरा टेबल समराइज करेगा, उसके लिए सिलेक्ट द एंटायर टेबल, ओके, देन पाइवट टेबल कहाँ मिलता है, ऊपर इंसर्ट, या देखिए इंसर्ट बोल के होम के बगल में इंसर्ट ऑप्शन होता है, ये रहा इंसर्ट में पहला ऑप्शन ही होता है पाइवट टेबल। शॉर्टकट मत पूछिए, शॉर्टकट अपने आप विद प्रैक्टिस आएगा, आप लोग सब एज अ लेमैन सीखेंगे और प्रैक्टिस करेंगे, शॉर्टकट अपने आप धीरे धीरे आ जाएगा। पाइवट टेबल देखिए, पाइवट टेबल क्लिक करते ही ये एक बॉक्स आता है, ये बॉक्स समझना जरूरी है। इस बॉक्स में आपने जो टेबल सिलेक्ट करके पाइवट टेबल में क्लिक किया था, तो देखिए वो टेबल का पाथ ऑलरेडी आ गया है यहाँ पे। मैं हमेशा सजेस्ट करूँगा पाइवट टेबल बटन क्लिक करने के पहले डेटा सिलेक्ट कर लीजिए, विद प्रैक्टिस विद एक्सपीरियंस बोलता हूँ, नहीं तो बाद में प्रॉब्लम होता है, बिकॉज ये एरिया जो होता है पाथ वाला बहुत सेंसिटिव होता है, इसमें अभी आप टाइप करने जाओगे ना बहुत मिस्टेक्स हो सकता है। तो हमेशा टेबल सिलेक्ट करने के बाद आप पाइवट टेबल सिलेक्ट करिए, तब ये देखिए जो टेबल सिलेक्ट किए हैं उसका पाथ यहाँ पर आ जाएगा, कुछ यहाँ टच नहीं करना है, और देख लीजिए आप जो सिलेक्ट किए वही पाथ आया, ऑब्वियसली वही होगा। अब उसके सेकंड सेक्शन में आइए, सेकंड सेक्शन में आपको पूछ रहा है कि पाइवट टेबल नया वर्कशीट क्लिक कर, नया वर्कशीट में चाहिए कि आपको वो एग्जिस्टिंग वर्कशीट में चाहिए। अगर आपके पास इस पर्टिकुलर फाइल में मल्टीपल टैब्स खुले हुए हैं उसमें ले सकते हैं, पर ऐसा हमेशा मैं सजेस्ट करूंगा न्यू वर्कशीट में जाइए, क्योंकि आप कोई एग्जिस्टिंग वर्कशीट में क्रिएट करेंगे पाइवट टेबल तो उस वर्कशीट में ऑलरेडी कुछ डेटा होगा, उसके ऊपर पाइवट टेबल गिर जाता है और पीछे का डेटा वो हाइड भी हो जाता है, कभी कभी वो टैम्पर भी हो जाएगा। तो हमेशा न्यू वर्कशीट सेलेक्ट करिए, उससे बेस्ट रहता है, और न्यू वर्कशीट हमेशा आपका जो जिस टैब का टेबल आप सिलेक्ट किए हैं उसके लेफ्ट में गिरता है। देखिए न्यू वर्कशीट सिलेक्टेड है, आप ओके करिए, ये देखिए ये मेरा रॉ डेटा वाला टैब था, ये रॉ डेटा का टैब, उसके लेफ्ट में आ गया शीट वन पाइवट टेबल का एरिया। ये है पाइवट टेबल का वो मैदान जहाँ पर अपने को काम करना है, पाइवट टेबल का ये है फील्ड। अब पाइवट टेबल के लिए जब अपने टेबल सिलेक्ट किए थे, ध्यान रखिएगा पाइवट टेबल क्रिएट करते समय एक बेसिक रूल है, ऑल कॉलम्स ऑफ द टेबल शुड बी हैविंग अ हेडिंग। ये जरूरी इसलिए है क्योंकि जब ये टेबल का हेडिंग के साथ आप सिलेक्ट करते हो तो ये पाइवट टेबल एरिया में, ये देखिए राइट में एक बॉक्स आया, ये ठीक है, आपको राइट में ये आपका एक एरिया आया है, इसी से अपने पाइवट टेबल बनाते हैं, प्रिपेयर करते हैं, बिल्ड करते हैं। तो ये चारों देखिए हेडिंग यहाँ पर आ गए, डेट टाइप, करेंसी, किस साल मच्योर हो रहा है, ईयर मच्योरिंग, अमाउंट। अगर एक भी कॉलम का हेडिंग ब्लैंक होता तो वो आइटम यहाँ आता नहीं, आता क्या नहीं, वो पाइवट टेबल बनता ही नहीं, पाइवट टेबल आपको अलर्ट देता, पॉपअप देता कि योर वन ऑफ योर कॉलम्स इज नॉट हैविंग एनी हेडिंग। तो हेडिंग दे के अपना आगे बढ़िएगा, इसमें चारों कॉलम हेडिंग था इसलिए यहाँ पर आ गया। अब लेट्स स्टार्ट। सबसे मेन एक रिपोर्ट का क्या होता है, रिपोर्टिंग उसका फिगर, अमाउंट या नंबर ऑफ आइटम, इस केस में अमाउंट है, तो वो हमेशा जो रिपोर्टिंग आइटम होता है वो हमेशा लास्ट बॉक्स में डलता है। ये चार बॉक्स में आप जो जो चीज़ डालोगे ऊपर के एरिया से, यहाँ से जो जो चीज़ डालोगे ये चार बॉक्स में, वैसे वैसे वो लेफ्ट में पाइवट टेबल बिल्ड होते रहेगा। पाइवट टेबल मार्केट में लगता है बहुत डिफिकल्ट है, कुछ स्टूडेंट को पूछ के बोलेगा अरे यार पाइवट टेबल क्या होता है, आज के बाद नहीं बोलेंगे, पाइवट टेबल इज वेरी सिंपल, इट्स जस्ट यू नीड टू सिलेक्ट द डेटा, देन यू हैव टू प्ले विद दिस एरिया।
आपको अमाउंट हमेशा रिपोर्टिंग होता है मोस्टली, तो अमाउंट को उठा के लास्ट बॉक्स में डालिए वैल्यूज, ये देखिए यहाँ पर पूरा रिपोर्ट का टोटल आ गया 33445, ये इसका रिपोर्ट का टोटल भी था, ये आप सारे सम करोगे उसका भी वही आएगा टोटल 33445। अब जैसे जैसे आप ऑल आइटम्स डालोगे वैसे उसको यहाँ टेबल बढ़ता रहेगा। देखिए अब एक रिपोर्ट का एक मेन बैकबोन होता है, क्या है इसमें बैकबोन, किस टाइप का डेट है, बॉन्ड है कि लोन है। तो जो बैकबोन वाला आइटम होता है उसको हमेशा फर्स्ट बॉक्स में डालते हैं, फिल्टर वाले बॉक्स में, ठीक है ये डाल दिया। देखिए जैसे मैं यहाँ डाला ड्रैग करके, यहाँ पर ऊपर में बिल्ड हो गया, यहाँ पर देखिए दोनों ऑप्शन आ रहा है, बॉन्ड और लोन्स, ठीक है आपको जो सिलेक्ट करना कर सकते हैं, दोनों चाहिए ऑल में क्लिक करिए, बॉन्ड चाहिए खाली बॉन्ड करिए, लोन चाहिए खाली लोन सिलेक्ट कर लीजिए, और दो से ज़्यादा आइटम होते हैं तो यहाँ चेकबॉक्स आ जाते हैं, आपको जो सिलेक्ट करना है वो सिलेक्ट करिए, बाकी को अनचेक कर दीजिए, अभी सब चाहिए तो ऑल रखिए, ठीक है। अब चलते हैं करेंसी या मैच्योरिंग, प्राइवेट टेबल में करेंसी या मैच्योरिंग में कौन सा कहाँ डालें। देखिए प्राइवेट टेबल में कोई बेसिक रूल नहीं है कि आपका ये चीज़, मतलब ये जो दो रूल बताया मैं कि बैकबोन वाला डेटा और रिपोर्टिंग वाला डेटा, ये हमेशा इस दो बॉक्स में रखने से बेस्ट होता है। हालांकि ये भी रूल नहीं है कि आपको चारों बॉक्स यूज करना है, आप चाहो तो ये फिल्टर वाला बॉक्स ये डेट टाइप को यहीं ला सकते हो, यहाँ पर नीचे ये बॉक्स ब्लैंक रहेगा। ये फोर्थ बॉक्स यूज करना जरूरी है बिकॉज वो रिपोर्ट होता है, वो खाली नहीं हो सकता, लेकिन बाकी तीन बॉक्स में आप चाहो तो कोई एक यूज़ करो दो यूज़ करो, लेकिन आप पे डिपेंडेंट है, जैसे आप डालोगे वैसे बनेगा। तो डेट टाइम यहाँ डाल दिया, अब उसके बाद मैं यहाँ डालता हूँ सपोज आपका करेंसी, ये देखिए करेंसी डाल दिया, ये करेंसी का ब्रेकअप आ गया। देखिए डेट टाइप, डेट में पहले बॉन्ड्स आया, उसके बाद करेंसी का ब्रेकअप आया INR USD, उसके बाद उसका इंडिविजुअल टोटल्स। अब मेरे को हर एक बॉन्ड कौन कौन साल मच्योर हो रहा है, हर एक लोन कौन कौन साल पेएबल हो रहा है वो भी चाहिए, तो मैं वो ईयर मच्योरिंग उठा के भी यहाँ डाल दिया करेंसी के नीचे, ये देखिए। क्योंकि यहाँ पर ऑर्डर क्या है मेरा पाइवट टेबल का, ये लिस्ट में डेट टाइप पहला, फिर करेंसी, फिर ईयर मच्योरिंग, यहाँ भी देखिए वही हुआ, पहले टाइप ऑफ डेट आ रहा है बॉन्ड का आया, उसके नीचे फिर आपका लोन्स आ रहा है। यहाँ देखिए मैं जूम करता हूँ थोड़ा, देखिए पहले बॉन्ड्स आ रहा है, फिर INR आ रहा है क्योंकि वहाँ भी वही ऑर्डर था, बॉन्ड्स करेंसी ईयर मैच्योरिंग, यहाँ देखिए ईयर मैच्योरिंग आ रहा है उसका, फिर उसका अमाउंट्स आ रहा है। अब बॉन्ड खत्म होता है फिर उसके बाद आपका लोन शुरू होता है, लोन्स फिर उसका INR और आपका USD का दोनों पोर्शन, उसका हर एक INR में उसका डिफरेंट डिफरेंट ईयर्स का पोर्शन और उसका इंडिविजुअल अमाउंट डिस्क्लोज किया हुआ है, वैसे USD। बाय डिफॉल्ट पाइवट टेबल में कोई भी आइटम गिराते हो, जैसे INR और USD जब गिराए हो तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में रहता है, पहले INR का I आया है, वैसे USD का U सेकंड आया है। आप ये ऑर्डर को चेंज भी कर सकते हो, कैसे, राइट क्लिक, आप खुद का एक शॉर्टिंग भी कर सकते हो, आप चाहते हो पहले आपका करेंसी में USD आए तो मूव INR डाउन कर दीजिए, देखिए पहले USD आ गया, बाय डिफॉल्ट अल्फाबेटिकल ऑर्डर फॉलो करता है पाइवट टेबल। पर आप चाहते हो क्या, जैसे आप एप्पल बेच रहे हो, ऑरेंज बेच रहे हो, आप कीवी बेच रहे हो, आप चाहते हो पहले कीवी का सेल्स देखना मेरे को, तो कीवी तो बाद में आएगा एप्पल के, क्योंकि अल्फाबेटिकल बस के ए के बाद आता है, लेकिन कीवी को पहले सेलेक्ट कर सकते हो। आपको बस क्या करना है, राइट क्लिक मारना है जिस एरिया करना है, बॉन्ड्स और लोन्स का करना है तो बॉन्ड्स लोन में राइट क्लिक मारेंगे, आपको करेंसी में चाहिए तो करेंसी वाला सेक्शन में राइट क्लिक करिए, और ये मूव बटन जो है इससे आप अप एंड डाउन कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं USD को अप किया था या INR को डाउन कर दिया, देखिए अब USD का डेटा पहले आ रहा है फिर INR आ रहा है, तो ये अल्फाबेटिकल वाइज मैं तोड़ दिया, अपने हिसाब से कर दिया। आप साल में भी कर सकते हो, साल में 2009, 10, 11 बार ऐसे आ रहा है, आप चाहते हो पहले 2020 आए, राइट क्लिक मूव, आप चाहते हो कौन सा पहले 2020 पहले आए तो 2020 में राइट क्लिक मूव टू बिगनिंग, ये देखिए मूव 2020 टू बिगनिंग, ये देखिए 2020 पहले आ गया, और ये दोनों टेबल में होगा INR में भी USD में, तो 2020 पहले आ गया फिर आपका बाकी साल आया। तो इस तरह से आप अपना ऑर्डर भी चेंज कर सकते हो पाइवट टेबल में। एक लास्ट चीज़ पाइवट टेबल में बोलना था, वैसे तो और भी बहुत चीज़ है, एक लास्ट चीज़ बोलना था, कल को आपका ये बेस डेटा अगर अपडेट हो जाता है, ऑब्वियसली रिपोर्ट बढ़ते जाएगा एवरी साल, एवरी ईयर, एवरी डे ट्रांजेक्शन होते रहते हैं, रिपोर्ट बढ़ता रहेगा, तो कल को ये थोड़ा और नीचे चला जाएगा, अभी तो यहाँ एंड हो रहा है, कल को ये सारे आइटम्स और यहाँ पर इतने आइटम्स और आ जाएंगे, तब क्या करेंगे आप, कुछ नहीं करना है, आप अपना पाइवट टेबल में आएंगे, पाइवट टेबल में कहीं भी क्लिक करिए, जब पाइवट में क्लिक करते हो आपका ऊपर में ऑप्शन आता है एनालाइज डिज़ाइन, जैसे पाइवट में बाहर क्लिक करोगे वो ऑप्शन चला जाता है, पाइवट टेबल में क्लिक करते ही ये पाइवट टेबल टूल्स आता है सामने,
इसमें एनालाइज में जाएंगे, एनालाइज में चेंज डेटा सोर्स बोल के सामने ही बटन मिलता है, इसमें अपना पाथ चेंज कर लीजिए। देखिए मैं क्लिक किया, वो पाथ में चला गया। वहाँ पर सपोज मेरा अपडेटेड डेटा, कल को नया रिपोर्ट आया, नया डेटा बड़ा हो गया, 84th रो के बदले अब वो 104th रो में ख़त्म हो रहा है। मैं लास्ट का 84 को डिलीट करके 104 लिख दिया, अब वो वहाँ तक का डेटा पकड़ लेगा। देखिए अब ब्लैंक अभी इसलिए आया क्योंकि वो अपने 84 से 104 लिए हैं, लेकिन वहाँ कुछ डेटा डाले नहीं थे, इसलिए ब्लैंक आइटम आ गया, वरना वो यहाँ वरना वो इसमें इनकॉर्पोरेट हो जाता। अब अगर एक चीज़ करता हूँ मैं, बॉन्ड्स का INR 2009 का फिगर जो 2400 है, मैं इसको 2433 कर देता हूँ। देखिए 2433 तो क्या है, पाइवट टेबल में अपडेट होगा? ऑटोमेटिक नहीं होगा, आपको क्या करना है, बॉन्ड्स का INR 2009 2433 देखिए ये रहा बॉन्ड्स का INR चाहिए, INR का ये देखिए ये रहा INR बॉन्ड्स का INR 2009 2400 2433 नहीं हुआ अभी, कैसे होगा? कुछ नहीं करना आपको, सिंपल है, आपका जब भी कोई अपडेटेड रिपोर्ट आता है आपका वो बेस टैब में पेस्ट कर दीजिए और अपना पाइवट टेबल में आके राइट क्लिक रिफ्रेश, ये देखिए 2400 से 2433 हो गया, ये अपने आप लेटेस्ट फिगर्स पकड़ लेता है। ये फायदा होता है पाइवट टेबल में, ये अपना लेटेस्ट रिपोर्ट अपना मेन टैब में पेस्ट कर दीजिए, पाइवट टेबल और टैब में आके राइट क्लिक मारिए, रिफ्रेश करिए एंड यू विल गेट एन अपडेटेड रिपोर्ट, अब टोटल भी चेंज हो जाएगा। तो दिस वॉज अबाउट पाइवट टेबल। पाइवट टेबल इज वेरी सिंपल, आप जैसे खेलना है आप खेलिए, ये चार बॉक्स में कैसे कैसे आप यहाँ पर ऊपर से ड्रैग करके डालेंगे आइटम्स, वैसे ही कोई जरूरी नहीं है चारों बॉक्स यूज़ करना है, कोई जरूरी नहीं कि ऊपर का चारों आइटम भी यूज़ करना है, आप चाहो तो करेंसी को छोड़ सकते हैं, आपका क्वेश्चन भी डिपेंड करता है, करेंसी या क्वेश्चन है ही नहीं, करेंसी हटा दीजिए नहीं चाहिए, ठीक है। कॉलम में भी डाल सकते हैं, ये कॉलम करेंसी यहाँ है नीचे आ गया, ऐसे भी कर सकते हैं। तो जैसे जैसे आप खेलेंगे वैसे वैसे वो बिल्ड होता रहेगा, आपको कैसे शूट करता है, हॉरिजॉन्टली अच्छा लगता है वैसे करिए, वर्टिकली अच्छा लगता है वैसे बने, मेरे को वर्टिकली अच्छा लगता है तो मैं वर्टिकली प्रिपेयर करता हूँ, करेंसी को यहाँ डाल देता हूँ, देखिए वर्टिकली रिपोर्ट बन गया। नीचे की तरफ स्क्रॉल करने, नीचे की तरफ स्क्रॉल करने में ज़्यादा ईजी होता है, और आप लोग सबका एक्सटर्नल माउस में भी स्क्रोलिंग का बट ऑप्शन ऊपर से नीचे होता है, माउस में कभी भी लेफ्ट टू राइट स्क्रोलिंग नहीं होता एक्सटर्नल माउस में, वो टॉगल बटन ऊपर से नीचे होता है, तो मेनली इसलिए बनाया कि ऊपर से नीचे डेटा रीड करने में ज़्यादा ईजी होता है, कम्फर्टेबल होता है, ठीक है। तो दिस वॉज पाइवट टेबल फॉर एवरीबडी। नाउ लेट्स क्लोज दिस, नाउ लेट्स गो टू अनदर टॉपिक विच इज सम इफ्स। सम इफ, सम इफ क्या काम करता है? सपोज ये आपका एक टेबल है, ये टेबल में यूएस के हर एक स्टेट के हर एक काउंटी, यहाँ सिटी बोलते हैं यूएस में, काउंटी बोलते हैं, यूएस के हर एक स्टेट के हर एक सिटी या काउंटी, वो उसको गवर्नमेंट ने क्या डिफाइन किया, मेट्रो सिटी है या मेट्रो काउंटी है कि नॉन मेट्रो, और उसका एक वेलफेयर बजट यूएस गवर्नमेंट ने डिफाइन किया। अब इसमें देखिए यहाँ कितने स्टेट्स हैं, अगर मैं फिल्टर लगाता हूँ इस टेबल में, देखिए स्टेट नेम वाले कॉलम में मैं जूम करता हूँ थोड़ा, ये देखिए स्टेट नेम वाले कॉलम में कितने स्टेट्स हैं, देखिए यूएस में बहुत सारे स्टेट्स हैं, कितने स्टेट्स हैं, और ऑब्वियसली जैसे अलबामा स्टेट है पहला स्टेट, देखिए उसमें कितने आइटम्स हैं, मतलब कितने सिटीज है उसमें, यहाँ ख़त्म हुआ कम से कम 67 सिटीज़ है उसमें जिसका रिपोर्ट आई है, यहाँ पे 67 सिटीज़ हुआ। वैसे हर एक स्टेट का, हर एक सिटी का वो मेट्रो, उसको गवर्नमेंट ने घोषणा किया मेट्रो सिटी है कि नॉन मेट्रो, और उसका वेलफेयर बजट, आगे इलेक्ट्रिसिटी बजट भी हो सकता है एक कॉलम, वाटर बजट भी हो सकता है, एंटरटेनमेंट बजट भी हो सकता है, लेकिन अभी इसमें वेलफेयर बजट है। अब क्वेश्चन क्या है समिफ के लिए, अगर मेरे को कल जानना हो, ऐसे समिफ का टैब में आता है जहाँ क्वेश्चन, कि मेरा नॉन मेट्रो जितने भी सिटीज़ है यूएस में वो सब का टोटल एक सिंगल फिगर आ जाए कितना वेलफेयर बजट आता है, तो कैसे करेंगे अपने, मैनुअली करेंगे तो क्या करेंगे, यहाँ क्लिक करेंगे फिल्टर में, फिल्टर लगाना पड़ेगा, फिर मेट्रो को अनचेक करेंगे, नॉन मेट्रो सिलेक्टेड है, ओके कर दिए, फिर यहाँ से लेके नीचे ड्रैग करेंगे, ये रहा ऊपर ड्रैग किए, टोटल कहाँ आता है, यहाँ टोटल तो ऐसे आता नहीं है, आपको यहाँ देखना पड़ेगा, स्क्रीन छोटा करता हूँ, ये देखिए यहाँ पर दिखता है 581997000 ये फिगर, पर अगेन
क्या हुआ, अपने वो टेबल में काम किए, टेबल फिल्टर विल्टर लगा दिए, अब नेक्स्ट क्वेश्चन वेट कर रहा है यहाँ पे, तो उसके टेबल फिर खोलना पड़ेगा। तो ऐसे कितना कर लेंगे यहाँ, तो मैं तो कितना है? 4-5 क्वेश्चन डाला हूँ, अगर ऐसी 25 क्वेश्चन आ गया, हो ही सकता है इतना बड़ा यूएस है इसमें 25 टाइप का क्वेश्चन आ सकता है। तो एक एक बार टेबल काम करेंगे, हटाना पड़ेगा, फिर पुराना जैसे ओरिजिनल डेटा था वैसे बनाना पड़ेगा, और मेहनत भी ज़्यादा लगता है। समय से ईजी हो जाएगा, कैसे, मैं पूरा टेबल खोल लेता हूँ, फिल्टर हटा दिया, फिल्टर हटाने के बाद नाउ लेट्स गो टू समिफ। समिफ क्या अपने क्वेश्चन क्या है कि इस टेबल में जितने भी नॉन मेट्रो सिटीज है, ये देखिए इस कॉलम में नॉन मेट्रो, मेट्रो का डेफिनेशन कौन सी सिटी क्या है, मेट्रो नॉन मेट्रो, जितने भी नॉन मेट्रो आइटम्स है उन सबका वेलफेयर बजट का फिगर्स को मेमोरी में ऐड करना, फाइनली एक फिगर चाहिए। तो समिफ में कैसे करेंगे, समिफ से बहुत ईजीली हो जाएगा। समिफ का फॉर्मूला देखिए क्या है, समिफ के लिए फॉर्मूला स्टार्ट हमेशा एक्सेल में इक्वल साइन से होता है, इक्वल साइन सेलेक्ट किया, इक्वल साइन पे सम, रिज्यूम करता हूं, रुकिए, हुआ इक्वल साइन SUMIF। अभी तो एडवांटेज एक्सेल में, एक्सेल में आप पहले वर्जन नहीं था, 2007 का वर्जन के पहले नहीं था, पहले आपको पूरा स्पेलिंग लिखना पड़ता था, फॉर्मूला का स्पेलिंग पूरा आप टाइप करना पड़ता था। अभी क्या हो गया, आप पहला कुछ लेटर्स टाइप करते हो, आपको उस लेटर से जितना भी फॉर्मूला स्टार्ट होता है सब वहाँ डिस्प्ले में आ रहा है। आप SUM लिखिए, देखिए आ रहा है, इसमें आप जा सकते हो, ये रहा समय, आप चाहो तो पूरा भी लिख सकते हो SUMIF, फिर ओपन ब्रैकेट, ठीक है। अब समय पे तीन चीज़ पूछता है, रेंज, क्राइटेरिया और सम रेंज। धीरे धीरे समझते हैं, टाइम ज़्यादा बचा नहीं पर कंप्लीट करेंगे अच्छे से। सबसे पहले रेंज और फिर क्राइटेरिया और फिर सम रेंज। रेंज जो पूछता है वो पूछता है कि आपको जो क्राइटेरिया का टोटल चाहिए वो क्राइटेरिया किस कॉलम में या किस रेंज में गिर रहा है, वो रेंज सेलेक्ट करिए। तो अपना क्राइटेरिया क्या है कि उस टेबल में जितने भी नॉन मेट्रो आइटम्स है उनका वेलफेयर बजट का टोटल चाहिए, राइट। तो अब नॉन मेट्रो का रेंज बताना है, नॉन मेट्रो किस कॉलम में है, आपको क्या करना होगा, पहला जो रेंज इनपुट है वो पूछ रहा है आपको कि आपका क्राइटेरिया जो नॉन मेट्रो है ये वो कहाँ लिखा हुआ है। आप जाइए उस टैब में, उस टैब में गए, ये रहा कॉलम डी में मेट्रो नॉन मेट्रो का सेपरेशन है, आप पूरा कॉलम डी सिलेक्ट कर सकते हैं, पूरा भी कर सकते हैं या तो हेडिंग से लेके लास्ट रो तक कर सकते हैं, 3000 से ऊपर डेटा है टेबल में, लास्ट रो तक कर लिए, पूरा कॉलम तब कर सकते हैं जब आपको पता है कि इस टेबल में, इस शीट में, इस टेबल के नीचे और कुछ नहीं है, पूरा कॉलम सिलेक्ट कर लिए। अब फॉर्मूला चल रहा है, अभी देखिए ये रहा ऊपर में फॉर्मूला, फॉर्मूला अभी भी चल रहा है, ये देखिए आ रहा है, अभी बोल्ड है ना, रेंज, रेंज बोल्ड है मतलब ये इनपुट फ्रीज नहीं हुआ है। आप जैसे ही पहला इनपुट रेंज सिलेक्ट कर लिए वहाँ कॉमा दीजिए, कॉमा देने से फर्स्ट इनपुट देखिए बोल्ड हट गया, सेकंड इनपुट बोल्ड हो गया, मतलब वो सेकंड इनपुट का वेट कर रहा है। सेकंड इनपुट क्या बोलता है समिफ में कि आपने ये तो बता दिया किस कॉलम में क्राइटेरिया लिखा है, आप मेरे को ये भी बता दीजिए प्लीज़ कि क्राइटेरिया क्या है। तो क्राइटेरिया आप चाहो आपका ऑलरेडी आपका जो वर्किंग टैब था उसमें लिखा हुआ था, अभी सेल को ही सिलेक्ट कर लो प्लीज़। यहाँ ध्यान रखना है, यहाँ जो स्पेलिंग है नॉन मेट्रो का वो वहाँ होना चाहिए, केस सेंसिटिव नहीं है, यहाँ सब स्मॉल लेटर में होता और वहाँ सब कैपिटल में होता मेन टेबल में तो भी फर्क नहीं पड़ता, लेकिन स्पेलिंग सही होना चाहिए, हाइफन बीच में वो भी सही होना चाहिए। तो अब यहाँ आके आप क्राइटेरिया बता दिए, तो सेकंड इनपुट फ्रीज करने के लिए कॉमा दीजिए, तो दो इनपुट खत्म। अब देखिए थर्ड आइटम जो इनपुट करना है वो बोल्ड हो गया, ये बोल्ड होना मतलब इसका वेट कर रहा है। पहला इनपुट था जो क्राइटेरिया है वो कहाँ रेंज कहाँ लाई करता है वो बताओ, वो बता दिए जाके उस कॉलम का, कॉलम डी में था बता दिए। सेकेंड इनपुट है और क्राइटेरिया भी बता दो, अगर आपका क्राइटेरिया यहाँ लिखा हुआ नहीं होता तो आप उस टेबल में से कोई एक नॉन मेट्रो वाला सेल को सिलेक्ट कर सकते थे, ठीक है, मेरा लिखा हुआ यहाँ पे तो इसे इजी हो गया। अब लास्ट में पूछ रहे हैं अगर आपका उस टैब का कॉलम डी में नॉन मेट्रो मिलता है तब करना क्या है, सम रेंज करना है, सम करना है, अब सम कौन सा कॉलम से करना है, तो अपने क्या करेंगे वापस उस टेबल में जाएंगे थर्ड इनपुट के लिए और ऊपर चलिए, ये रहा कॉलम, कॉलम ई, ये आपको सेलेक्ट करना, मतलब क्या बोल रहे हैं, मतलब बोल रहे हैं कि कॉलम डी में तो पहला इनपुट है रेंज, कॉलम डी का रेंज में मेरा सेकंड इनपुट जो है क्राइटेरिया नॉन मेट्रो जहाँ जहाँ मिलता है वहाँ वहाँ का कॉलम ई का फिगर को मेमोरी में ऐड करो, ये बोल रहे हैं, ठीक है। रेंज बताना है पहले, फिर क्राइटेरिया बताना है, फिर कौन सा कॉलम से सम करना है वो बताना है, तो ये बता दिए थर्ड इनपुट कि कॉलम डी में जहाँ जहाँ नॉन मेट्रो मिले
वहां पर सिलेक्ट, वहां पर उसके सामने में कॉलम ई में जो फिगर है वो मेमोरी में ऐड करके आप मेमोरी टोटल करिए। फिर फाइनली एक जैसे अपने एंटर मारेंगे फॉर्मूला में, ब्रैकेट क्लोज करके देखिए, ब्रैकेट क्लोज, अब एंटर, देखिए आ गया आंसर। अब कल को आप इसको चेंज कर देते ना, देखिए मजा क्या है यहाँ पे, इफ यू चेंज इट टू मेट्रो, देखिए आंसर चेंज हो गया। आपको टेबल में कुछ नहीं करना पड़ा, टेबल वैसे का वैसा ही है, पूरा खुला हुआ पड़ा है उस टैब में, आपका मेट्रो नॉन मेट्रो से ही आंसर आ गया। सेम पुर्टो रिको भी कर सकते हैं। अब आपको एक एग्जांपल है, पुर्टो रिको स्टेट का टोटल चाहिए, तो पुर्टो रिको आप वहाँ खोजेंगे, पुर्टो रिको कहाँ है आपको फिल्टर में खोजना पड़ेगा। इससे अच्छा क्या करना है, फिल्टर में खोजेंगे, फिर सिलेक्ट करेंगे, फिर फिल्टर करेंगे, फिर यहाँ पर टोटल मारेंगे। इससे अच्छा यहीं पर आइए, समिफ इक्वल्स SUMIF, समिफ कहाँ पर मिलेगा पुर्टो रिको, उस कॉलम को बताइए, तो उस टैब का कॉलम ए में मिलेगा पुर्टो रिको स्टेट का नाम, कॉलम ए सिलेक्ट कर लिया, कॉमा। अब कट क्राइटेरिया भी बता दीजिए, क्राइटेरिया आपका लिखा हुआ है, ये रहा, सिलेक्ट कर लीजिए। सेकेंड इनपुट भी खत्म, लेकिन सेकेंड इनपुट लॉक करने के लिए कॉमा डालना पड़ेगा, कॉमा प्रेस किए, सॉरी एक सेकंड, हाँ सेकेंड इनपुट ये रहा, कॉमा, ठीक है। थर्ड इनपुट क्या है, अगर कॉलम ए जो स्टेबल कॉलम ए में पुर्टो रिको स्टेट मिलता है तो किस कॉलम से सम करना है, डब्ल्यू बी वो टैब में वापस आइए, कॉलम ई सिलेक्ट कर लीजिए, हो गया, थर्ड इनपुट भी हो गया, ब्रैकेट क्लोज, एंटर, देखिए आ गया। अब ये फॉर्मूला को ड्रैग कर दीजिए, तीनों का आ गया। आप कल को कोई दूसरा स्टेट का नाम लिखेंगे वो भी आ जाएगा, देखिए कोई दूसरा स्टेट का नाम लिख देंगे यहाँ पर ऑटोमेटिकली आंसर चेंज हो जाएगा। ये हुआ आपका समिफ का। अगर मैं अलास्का लिखता हूँ, देखिए अलास्का ALASKA, देखिए आंसर अपने आप चेंज हो जाएगा, ये देखिए। This is the benefit of SUMIF where you can work outside the table. Do not tamper anything. आप SUMIF से अपना टोटल निकाल सकते हैं, और एक नहीं आप 500 एंट्री से टोटल निकाल सकते हैं। यहाँ कम से कम 50-60 स्टेट्स है, कम से कम 3000 सिटीज है, आपको कुछ 100 सिटी या 100 50 में से 20 स्टेट का आपको टोटल निकालना है, 20 का नाम लिस्टेड है, आपको खाली एक फॉर्मूला लगाना है SUMIF का, ट्रैक करना, आपका सारा आंसर एक बार में आ गया। सो दिस वॉज SUMIF फॉर एवरीबडी। Okay, now let's close this and let's see if okay, just a second. Okay, now let's go to another topic, which is GoTo special. Okay, now let's go to GoTo. GoTo function भी एक छुपा हुआ function है Excel में, जो बहुतों को नहीं पता होगा, लेकिन ये एक function है जो कि बहुत फायदेमंद चीज है। दो चीज़ मैं बताऊँगा, फिर आई डोंट नो, फिर एक बार टाइम होगा तो अब कंटिन्यू करेंगे, लास्ट एक टॉपिक और था, वरना क्लोज करेंगे। ये GoTo क्या होता है, GoTo Excel में एक छुपा हुआ टॉपिक है, टूल है, जो आपका आता है, आइदर आप कंट्रोल 5 प्रेस करो, F5 GoTo, ये आया इसमें स्पेशल में मिलता है, ये है सारा, या F5 प्रेस करने से आपको GoTo आ जाएगा, ठीक है, या कंट्रोल जी से होता है, देखिए यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, कंट्रोल जी या GoTo F5। ना करता क्या है GoTo, सपोज अगेन ये वही स्टेट वाला डेटा है, सेल्स वाला डेटा, इसको इसमें आपको कंडीशन फॉर्मेटिंग किसी को नहीं आता, GoTo हेल्प कर सकता है, आपको सारा एरर सेल्स हाईलाइट करना है। ये टेबल में सेल्स है, इसमें एरर्स भी है बहुत सारे, देखिए ये रहा एरर्स, यहाँ भी एरर है, आपको सारे एरर सेल्स हाईलाइट करने हैं एक बार में। तो आप क्या करेंगे, आप इसको पूरा टेबल सिलेक्ट करिए, ठीक है, F5 प्रेस करिए, GoTo आया, स्पेशल में क्लिक करिए, एरर्स कहाँ मिलेगा, यहाँ कहीं भी ऑप्शन में एरर नहीं है, इसमें फॉर्मूला में, फॉर्मूला में नंबर हटाइए, टेक्स्ट हटाइए, लॉजिकल हटाइए, एरर है, इसको क्लिक कर दीजिए, ओके, सारा एरर से सिलेक्टेड हो गया। अभी आप कुछ क्लिक मत करिए, सीधा कलर एक सिलेक्ट कर लीजिए, येलो, ये देखिए येलो सिलेक्ट करते हैं, देखिए
सारा एरर सेल्स एक बार में हाईलाइट हो गया। कंडीशनल फॉर्मेटिंग जैसा ही है, ये और फास्टर है, उसमें थोड़ा अंदर जाना पड़ता है, इसमें सामने में ही मिल जाता है एक बार। पर गो टू इज नॉट वेरी इजी टू रिमेंबर, सबको नहीं पता होता है गो टू, इसलिए मैं सोचा लेकिन बता देता हूँ। गो टू का मेन फंक्शन जो है मैं अब बता रहा हूँ, देखिए ये बहुत फायदे का चीज़ है, तो आपको सब बताता हूँ। ये टेबल रहा मेरा, मैं दो सेट सिलेक्ट किया, आंध्र प्रदेश बिहार, ठीक है, ये दो डेटा आया। आप तो देखो कि इसमें बहुत सारा स्टेट का नेम, सब स्टेट का रोज अंदर में हाइड हो गया है। कभी कभी क्या होता है, आप लोग जब कोई डेटा को कॉपी करते हो दूसरा जगह, तो अगर मैं अभी ये कॉपी करता हूँ, ये आंध्र प्रदेश बिहार का मैं पहला दो कॉलम का डेटा कॉपी कर रहा हूँ, कंट्रोल सी, तो कभी भी क्या होता है आप लोग जब उसको कहीं पेस्ट करते हो, तो जो बीच का जो हिडन रोज है उसका डेटा भी पेस्ट हो जाता है। पर ये गो टू से बच सकता है, दो ऑप्शन होता है करने का। गो टू से कैसे करेंगे आप, पहले आपको जो कॉपी करना है वो सिलेक्ट कर लो, देखो मैं ये इतना सिलेक्ट कर लिया, इतना कर लेता हूँ, चलिए ठीक है। अब इसमें रो नंबर 13 देखिए यहाँ पर क्या आ रहा है, रो नंबर 12 के बाद 13 आया, 13 के बाद 16 आ गया, बीच में 14 15 जो स्टेट था वो नहीं है क्योंकि सिलेक्ट नहीं किया अपने फिल्टर में, पर पेस्ट करते समय वो आ जाता है दूसरा शीट में। तो रोके कैसे इसको, देखिए सिंपल सा तरीका है, पहले अपने एरिया जो आपको कॉपी करना है सिलेक्ट करिए, ठीक है, फिर F5 प्रेस करिए गो टू के लिए, F5 मतलब फंक्शन 5, एक सेकेंड, F5 स्पेशल। अब इसमें देखिए ये ऑप्शन बहुत ही फायदे का चीज है, विजिबल सेल्स ओनली, ये विजिबल सेल्स ओनली एक ऑप्शन होता है F5 बटन, फंक्शन 5 बटन में या कंट्रोल जी गो टू में, ये क्लिक करके ओके करिए, ये देखिए ये अपने आप कंप्यूटर मेमोरी में रेडी हो गया, जो दिख रहा है खाली उसे को पकड़ा है। अब कंट्रोल सी प्रेस करिए कॉपी करने के लिए, कंट्रोल सी, देखिए अब मैं नया जगह जाता हूँ, कंट्रोल नया शीट क्रिएट करता हूँ, यहाँ पर मैं पेस्ट करता हूँ, कंट्रोल वी, देखिए जो दिख रहा था वही पेस्ट हुआ है, बीच का डेटा हिडन डेटा पेस्ट नहीं हुआ है क्योंकि कॉपी नहीं हुआ था। कॉपी किसे नहीं हुआ था, क्योंकि अपने विजिबल सेल्स ओनली ऑप्शन सिलेक्ट किए थे। तो गो टू से ये एक बहुत बड़ा फायदा होता है, व्हेन एवर यू वांट टू कॉपी अ फिल्टर डेटा, व्हेन यू हैव पुट इन सर्टेन फिल्टर्स, आप कुछ फिल्टर लगा लिए टेबल में, आप उसको कॉपी करना है लेकिन चाहते हो कि बीच बीच का जो रोज हिडन है उसका डेटा कहीं पेस्ट नहीं हो जाए, तो आप टेबल का जो पार्ट कॉपी करना है सिलेक्ट करिए। आप कंट्रोल सी अभी मत करिए, कंट्रोल सी के पहले फंक्शन 5 बटन, गो टू खुला, गो टू में स्पेशल, फिर विजिबल सेल्स ओनली ऑप्शन, फिर ओके, अब कंट्रोल सी, और जहाँ पेस्ट करना है वहां पर जाइए कंट्रोल बी, ये देखिए पेस्ट हो गया। गो टू से अगर नहीं आता है तो एक और शॉर्टकट होता है ऑल्ट कोलन, ऑल्ट कोलन कीबोर्ड का ऑल्ट कोलन बटन जो होता है, जो कि ऑल्ट का बटन और एल के बगल में जो कोलन बटन है, कीबोर्ड का एल के बगल में जो कोलन बटन है और ऑल्ट बटन, ये दोनों बटन एक साथ प्रेस करने से भी जो विजिबल सेल्स होते हैं खाली वही कॉपी होता है और कुछ कॉपी नहीं होता। आई होप ये आपको बहुत मदद करेगा ऑफिस में, क्योंकि ये बहुत ही सीरियस प्रॉब्लम होता है ऑफिस में कि जो नहीं चाहते वो भी पेस्ट हो जाता है, तो ये आपको मदद करेगा ऑफिस में। सो लेट्स कंटिन्यू इफ यू हैव मोर टाइम। जितेंद्र जी, विवेक जी, डू वी हैव मोर टाइम नाउ? या प्लीज, आई थिंक यू हैव अ लास्ट टॉपिक लेफ्ट, यू कैन कंटिन्यू। ओके ग्रेट, या सो लेट्स पिक अप द लास्ट टॉपिक व्हिच आई came with today. Let's do it. So this is another hot topic, macro. Macro एक topic होता है Excel में, which is like recording a song. आप बोलेंगे क्या बोल रहे हैं? तो देखिए recording a song, recording जब कोई गाना record करना हो तो क्या करते हैं अपने? पहले गाना का lyrics, गाने का tune सब समझ जाते हैं क्लियरली एकदम कि कैसे बनाना है, सब R&D कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कि हाँ कीबोर्ड में इतना ही टाइप, इतना ही प्रेस करना है बटन, पियानो में इतना ही करना है, आपका सिंथेसाइजर में उतना चाहिए, गिटार में उतना ही चाहिए, यही यही लिरिक्स होना चाहिए, कुछ भी आ नहीं लगना चाहिए। फाइनली सब होने के बाद जब पता है बेस्ट यही आ गया, इस तरह से करना है, वी आर रेडी, तब क्या करते हैं अपने रिकॉर्ड बटन क्लिक करते हैं, पाँचों चारों जन जो बैंड पे बैठे हैं और जो सिंगर है स्टार्ट होते हैं, सब स्टार्ट हो जाता बजाना, फिर रिकॉर्ड बटन स्टॉप करते गाना रिकॉर्ड हो गया।
यही सेम कंसेप्ट मैक्रो में है. मैक्रो में क्या होता है, आपका कोई भी चीज आप रिपीटेटिवली एवरी डे कर रहे हैं, हर मॉर्निंग आ रहे हैं, कोई चीज आप रिपीटेटिवली कर रहे हैं, सेम चीज आप उसको इंस्टेड ऑफ डूइंग एवरी डे मॉर्निंग में, सपोज आप एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, लेट्स डू इट. ये देखिए एग्जाम्पल है, ये ज़ूम करते हैं. सपोज मेरे को ये, सपोज ये पहला जो रो है, आइटम है, मैं इसको बोल्ड करना है. ये सिंपल एग्जाम्पल है, इसको रेड फॉन्ट किया, बोल्ड कर दिया, इटैलिक्स भी कर दिया, अंडरलाइन भी कर दिया, और इसका फॉन्ट चेंज कर दिया, फॉन्ट साइज 10 से कर दिया मैं 14 सपोज, ठीक है. अब यही मेरे को सब में करना है. तो अभी आपने कितना चीज किए, अपने फॉन्ट कलर चेंज किए, बोल्ड कर दिया, इटैलिक्स कर दिया, अंडरलाइन कर दिए, फॉन्ट का साइज चेंज कर दिए, आप चाहते हो फॉन्ट भी चेंज कर दे, वो भी कर सकते हैं. तो इतना चीज करने के लिए, सपोज ये एग्जाम्पल है सिंपल समझने के लिए, यही आपको बाकी सब में भी करना है. और ये हर दिन सवेरे आ रहे हैं, कुछ आपको फॉर्मेटिंग करना है, आपको कुछ नया शीट है, फिर उसमें कुछ फॉर्मेटिंग करना है, आपको बॉस को प्रेजेंट भी करना है लंच टाइम तक. तो आप इतना बार बार करने के बजाय आप इस एक्टिविटी को, आपका जो चार पांच छह सात चीज कर रहे हैं, उस एक्टिविटी को रिकॉर्ड कर लीजिए. मैक्रो को कैसे रिकॉर्ड करें, अब वो समझते हैं, वापस से करते हैं. देखिए अभी मैं IFRS 2 जो सेकंड लाइन आइटम उसको करता हूँ, लेकिन वो मैक्रो के थ्रू करूंगा. देखिए देखिए मैक्रो कैसे होता है, सब में मैक्रो मिलेगा आपको. नीचे देखिए आपको, मैं स्क्रीन छोटा किया, सब किसी किसी में यहाँ होगा, किसी से यहाँ नहीं दिखेगा. तो जहाँ मेन दिखता है वहाँ भी चला जाऊँगा मैं. ये बटन दिख रहा है आपको, सपोज स्क्रीन पे ये बटन है मैक्रो बटन. ये कभी कभी किसी किसी के लैपटॉप में कुछ डिसेबल किया हो तो नहीं दिखता है, पर ना ये बटन है रिकॉर्डिंग करने के लिए. देखिए लिखा हुआ है, नो मैक्रोस आर करंटली रिकॉर्डिंग, क्लिक दिस बटन टू रिकॉर्ड द न्यू मैक्रो. तो आपने इसको क्लिक किया, जैसे ही इसको क्लिक किए ये पूछ रहा है इस मैक्रो का नाम क्या देना है. तो आप नाम ऐसा दीजिए जिसे कि आपको याद रहे कि मैक्रो किस लिए बनाए थे. तो मैं देता हूँ फॉर्मेटिंग, ठीक है. जब नाम देते हैं स्पेस और स्पेशल कैरेक्टर्स नहीं लेगा, ये ध्यान रखिएगा. नहीं तो आप लोग कभी ट्राई करेंगे, नहीं होगा तो आप बोलेंगे अरे मेरा कंप्यूटर खराब हो गया, ऐसा नहीं है. वो स्पेस अपोस्ट्रोफी ऐसा नहीं लेगा. शॉर्टकट की जो कंट्रोल के आगे कोई भी लेटर लगा के करेंगे, कंट्रोल ए करेंगे, शॉर्टकट लगा देंगे तो क्या होगा, प्रॉब्लम हो जाएगा. कंट्रोल ए से अपना कितना एरिया टेबल सेलेक्ट होता है. अब कोई कंट्रोल ए शॉर्टकट लगा दिया इस मैक्रो बनाने के लिए, अब किसी भी शीट में कंट्रोल ए कर रहे हैं, पता चला मैक्रो मांग रहा हो. तो शॉर्टकट की हमेशा अवॉइड करिए. आपको कंट्रोल जेड को लगा दिया, कंट्रोल ए लगा दिया, कंट्रोल पी लगा दिया, प्रिंट नहीं होगा, ये मैक्रो चल जाएगा. तो शॉर्टकट की अवॉइड करिए, कुछ जरूरी नहीं है. अब ये मैक्रो कहाँ सेव करना है, हमेशा याद करिए इसी वर्कबुक, दिस वर्कबुक सेलेक्ट करिए. क्यों बोल रहा हूँ, ये मैक्रो आपका इस फाइल के लिए एप्लीकेबल है. अगर इसको आप और वर्कबुक्स या एनी वर्कबुक सेलेक्ट कर लेंगे, तो कल को कोई ऐसा शीट आया जिसमें बहुत क्रिटिकल क्लाइंट कॉन्फिडेंशियल डेटा था, और आप उसमें भूल से वो शॉर्टकट लगा दिए या भूल से मैक्रो रन कर दिए. कहाँ जाके करते हैं रन, मैं बताता हूँ. अभी मैक्रो रन कर दिए, पूरा डेटा टेम्पर हो जाएगा, पूरा ओरिजिनल डेटा टेम्पर हो जाएगा. तो हमेशा याद रखिए, जब ये मैक्रो रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो जो बॉक्स आता है जिसमें मैक्रो का डिटेल्स डालते हैं, उसमें नाम के बाद शॉर्टकट की कुछ मत डालिए, ब्लैंक छोड़ दीजिए, ब्लैंक ही है. हाँ, स्टोर मैक्रो इन में दिस वर्कबुक सेलेक्ट करिए, मतलब ये वर्कबुक, ये मैक्रो खाली इसी वर्कबुक के लिए बन रहा है और किसी के लिए नहीं बन रहा है. आपको और वर्कबुक्स के लिए बनाना है, यू कैन सेलेक्ट ऑल वर्कबुक्स, ऑल फाइल्स, पर वो रिस्की हो जाता है, वो आपका कॉल है. ये डिस्क्रिप्शन अपने थोड़ा सा लिखते हैं, क्या क्या किए थे अपने, किए थे क्या, रेड फॉन्ट, खाली डिस्क्राइब कर रहा हूँ क्या करते हैं. रेड फॉन्ट, अंडरलाइन भी किए थे, फिर इटैलिक्स भी किए थे, फिर बोल्ड भी करेंगे, फिर अपने फॉन्ट साइज 10 भी किए थे उस पर्टिकुलर एरिया का. और कुछ किए थे नहीं, अभी इतना ही किए थे. तो छः से पाँच छः चीज़ किए, इसलिए लिख रहे हैं कि जब बहुत सारा मैक्रो रिकॉर्ड कर लेंगे, एक्सपोर्ट हो जाएंगे मैक्रो में, तो आपको मैक्रो जहाँ दिखता है वहाँ लिस्ट रहेगा. अब 10 रिकॉर्ड किएंगे, 10 लिस्ट रहेगा. अब कौन सा किस लिए डिस्क, कौन सा किस लिए बनाया था आपको याद नहीं रहेगा, फॉर्मेटिंग नाम से ही पता नहीं चल रहा है, अरे कौन सा फॉर्मेटिंग था ये. तो इसमें क्या, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिखने से आपको आइडिया हो जाता है कि किस लिए बना रहा है, वहाँ पर दिख जाएगा. तो ओके करते हैं. जैसे ही आप ओके करेंगे, ये किस नाम से क्या चीज़ के लिए बना है, वो सब मेमोरी में चला जाएगा और रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा. ओके लिखने के बाद
आपको अपना माउस और कंप्यूटर में वही चीज करना है जो आप चाहते हैं, कोई एक्स्ट्रा नहीं, कोई कम नहीं, वही जो अपना गाना रिकॉर्ड करने के लिए एकदम रेडी है, एकदम रेडी है कि हाँ यही सब होना है, उस स्टेज का बात है। तो करने के बाद अब आप जो करना है एकदम ध्यान से उसी पे क्लिक करिए, कहीं आप दूसरा टैब में जाके इस टैब में वापस आएंगे वो भी रिकॉर्ड हो जाएगा मैक्रो में, और आप जब रन करोगे देखेंगे वो भी हो रहा है। तो अभी क्या करना है, इसको रेड फॉन्ट, इसको अंडरलाइन, इसको इटैलिक्स, इसको बोल्ड और फॉन्ट साइज 14, ठीक है, अपना सारा काम हो गया, कहीं और क्लिक नहीं करना है। वापस से ये नीचे बटन है, इसको क्लिक कर सकते हैं, मैक्रो स्टॉप हो जाएगा, क्लिक कर दिया, मैक्रो स्टॉप हो गया रिकॉर्डिंग। अब रिकॉर्डिंग होके गया कहाँ, आप सब में देखोगे व्यू बोल के ऑप्शन आता है, व्यू ये ऊपर में पैलेट में व्यू बोल के ऑप्शन है, व्यू में लास्ट में ये मैक्रो का एरिया है, इसमें आप क्लिक करो मैक्रो में, ये ऑप्शन आ रहा है व्यू मैक्रोस, व्यू मैक्रो में जाइए, यहाँ भी रिकॉर्ड ऑप्शन आता है। तो अगर किसी को वहाँ नीचे बटन नहीं दिख रहा है रिकॉर्ड क्लिक करने के लिए, स्टार्ट करने के लिए, ये होता है वो बटन, तो यहाँ से जाने से बेस्ट होता है, लेकिन किसी किसी एडवांस कंप्यूटर में वो नीचे भी दिखता है। तो रिकॉर्ड मैक्रो यहाँ से कर सकते हैं, अपने रिकॉर्ड कर चुके हैं तो अपने लिस्ट में जाएंगे, लिस्ट कहाँ मिलेगा, ये रहा व्यू मैक्रोस, अपने अभी एक ही मैक्रो बनाए हैं इसलिए एक ही ब्लू आइटम ब्लू लाइन दिखा है, नहीं तो बहुत सारा 10-15 आइटम दिखेगा, आप जो सिलेक्ट करेंगे वो ब्लू रहेगा। तो अभी एक ही है तो उसी में गिरा हुआ है, देखिए ऑटोमेटिक, ठीक है, ये रहा मैक्रो, ठीक है। अब अपने को ये जो काम किए हैं सब में करना है, कैसे करें, देखिए ये मैक्रो यहाँ पर आया हो ना, ठीक है, अब चलिए देखिए मैं बाकी सारा सिलेक्ट कर लिया, पूरा सिलेक्ट कर लिया, फिर मैं मैक्रो में गया, व्यू मैक्रोज में गया, कौन सा मैक्रो रन करना मेरे को, जितना भी आइटम बना होगा उसमें से अपना रिक्वायर्ड मैक्रो में गया, अभी तो एक ही है, क्लिक किया और ये रन में क्लिक करूंगा, ये देखिए सारा चीज एक साथ एक बार में हो गया, आपका टाइम नहीं लगा और कोई एरर भी नहीं होगा, क्योंकि आपने पूरा R&D करने के बाद ही रिकॉर्डिंग स्टार्ट किया था और रिकॉर्डिंग ऑफ किया था, तो पूरा का पूरा रिकॉर्ड हो गया। तो इस तरह से आप मैक्रो रिकॉर्ड कर सकते हैं, और मैक्रो रिकॉर्ड करते समय ध्यान रखिए शॉर्टकट नहीं देना है, नाम ऐसा दीजिए जो आप रिलेट कर सकते हो, और जब आप कोई मैक्रो का लिस्ट में आते हो तो जिसमें क्लिक करोगे उसका यहाँ पर नीचे में देखिए डिस्क्रिप्शन आ जाएगा जो आप ओरिजिनली टाइप किए, ठीक है, इस तरह से आप मैक्रो कर सकते हो। तो दिस वॉज इट फ्रॉम माई एंड फॉर टूडे, आई थिंक वी हैव एक्सीडेड कपल ऑफ मिनट्स बियॉन्ड शेड्यूल टाइम, एंड आई होप द सेशन वॉज हेल्पफुल फॉर एवरीबडी एंड इट वॉज क्लियर फॉर एवरीबडी। यस थैंक यू, थैंक यू, thank you, so it was yeah, tell me please, do you have any questions if anybody wants to ask? Vivek, Akash, you can, please can you... yeah Akash, you can check your chat, there were some questions in between, wait, I'll just if you can see the chat as shown in the morning, yeah and you can answer the questions. Acha, ek question main padha hu, yahan likha hai how to recover the password from protected sheet if you forget the password. ये आपने ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जिसको आप बिल गेट्स को टारगेट कर रहे हैं, अगर बिल गेट्स ने कुछ बनाया है वो इजीली टूट जाए तब तो बिल गेट्स फेल है, तो माइक्रोसॉफ्ट भी फेल है। ये हैकर का काम होता है, जो लोग कोडिंग जानते हैं, विजुअल बेसिक जानते हैं, जो लोग अंदर में जाके कोई प्रोग्राम को पूरा एडिट कर सकते हैं, उन लोग के लिए रिकवर करना पॉसिबल होता है। आप VBA स्क्रिप्टिंग कोडिंग अगर आप कोर्स करोगे आप भी सीख जाओगे, तो आप लीगली हैकर रहोगे, लीगल हैकर बोलते हैं उसको। तो ऐसे अगर आप पासवर्ड वही दीजिए जो आपको याद रहे, और कहीं भी आप पासवर्ड देते हैं आपका वही होता है कि पासवर्ड जो ऐसा ही दीजिए जो याद रहे, या नोट कर लीजिए कहीं पे, वरना अगर आप भूल गए तो आपको वो कोर्स करना पड़ेगा जो महंगा होता है रिट्रीव करने के लिए, या फिर हैकर को बुलाना पड़ेगा, क्योंकि बिल गेट्स को करने नहीं देगा, नहीं तो उसका ये पूरा सॉफ्टवेयर फेल हो जाता, इतना साल से चलता ही नहीं, 25 साल हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन और क्या है, इतना जल्दी आप लोग ने क्वेश्चन आप मे भी बता सकते हो, या तो पूरा रन हो रहा ऊपर से नीचे, विवेक भैया देयर आर अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस, प्लीज टेक इट
एक्सेल तो एक महासागर है, इसमें क्वेश्चंस का तो मतलब खत्म ही नहीं होता है, ठीक है। मैं पढ़ाया भी तो कुछ ही कुछ चीज बताया हूँ एक एक टॉपिक पे, पर लास्ट क्वेश्चन है तो भैया व्हाट वी कैन डू इज, एक तो जो कुछ डेलीगेट्स हैं उनका क्वेरी भी था, जो आपका फाइल है ना, अगर आप वो फाइल हमारे साथ शेयर कर सके तो वी कैन सर्कुलेट दैट टू द पार्टिसिपेंट्स, आई थिंक वो थोड़ा हेल्पफुल होएगा। अच्छा ठीक है, आपके एंड पे अगर आप एक कोई एफएक्यू या वैसा कुछ अगर बना के दे दो कि कॉमन मतलब यू नो कॉमन प्रॉब्लम्स या एरर्स सॉल्यूशंस डाउनलोडिंग एक जन ने क्वेश्चन पूछा सम इफ कब यूज होता है, तो सम इफ यूज होता है जब एक ही क्राइटेरिया होता है, और सम इफ तब यूज होता है जब आपके पास मल्टीपल क्राइटेरिया, मतलब आपको स्टेट के बाद एक पर्टिकुलर काउंटी का भी टोटल चाहिए, तो दो क्राइटेरिया हो गया, तो आपको सम इफ के बाद एस यू एम आई एफ एस भी लगाना पड़ता है आगे में, तब वो मल्टीपल क्राइटेरिया डाल सकते हो उस फॉर्मूला में। थैंक यू आकाश जी, एज प्रियंका हैज सेड, if it is possible that on the each rather function which you have discussed with us today, so if you can give when you are in a pictorial representation how you use that function so that we can circulate to all our participants, if it is possible please do share with us, and accordingly what we'll do is maybe in the excel file itself or maybe in PDF, whatever you, way you like. उसका जो जो चीज ध्यान रखना है टॉपिक का कवरेज फाइल के साथ मैं भेज दूंगा विवेक जी जितेंद्र जी को, वो बाकी पार्टिसिपेंट्स का शेयर कर देंगे। फ्रेंड्स व्हाट वी विल डू इज वी विल शेयर विद यू अ ड्रॉपबॉक्स और वन ड्राइव लिंक वेयर इन यू कैन देन वी विल पुट ऑल द मटेरियल ओवर देयर, वी विल शेयर द लिंक टू द ड्रॉपबॉक्स और द वन ड्राइव विद यू थ्रू एसएमएस इन योर मोबाइल सो दैट यू कैन डाउनलोड ऑल द मटेरियल व्हिच आवर स्पीकर प्रोवाइड्स टू अस from there itself. You cannot edit, but yes, you can download anything from there. So I think that will suffice the requirement of your further education. With this, Vivek, please kindly offer a formal vote of thanks to our speaker and so that we can end this session. And before that, friends, as already discussed, we have Vivek, can you also show the session actually we are having in next 4 days to come? Yes, sure. Friends, we'll be having see Akash Mittal was with us today and he took variation summaries conditional formatting pivot table and go to special. Tomorrow we'll be having see Ashwini Kumar Bajaj who will be taking on financial dashboard and